वैद्य करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, सर्दी चल रही है, इसमें जुकाम होना, खांसी होना, गले में खारिश होना आम बात है। यही चल रहा है इन्फेक्शन। मैं देख रहा हूँ अपने आसपास बहुत सा ऐसे और ऐसा पूछ रहे हैं क्या किया जाए। कईयों को बताया है, बहुत से इससे ठीक भी हुए हैं। आप जो है इसका प्रयोग करके देखिए। मैं आपको एक दो नुक्ते बता रहा हूँ, जो आपको ठीक लगे प्रयोग कीजिए। देखिए, इलायची का तेल लीजिए। इलायची का तेल जो है रुमाल पर लगाकर सूंघने से जो है सर्दी जुकाम में बहुत फ़र्क मिलता है। नंबर 2, आप क्या कर सकते हैं इसके अलावा, अगर आपको ये उपलब्ध ना हो या कोई कारण हो, असल में पंसारी की दुकान से आराम से उपलब्ध हो जाता है। नहीं तो अदरक 10 ग्राम लीजिए, घरेलू चीज़ काट कर 200 ग्राम पानी में उबाल कर 1/4 जब रह जाए, मतलब 50 ग्राम जब रह जाए, खांड मिले, 1 कप गरम गरम दूध के अंदर उसको मिला लीजिए और उसको प्रातः सायं पिएँ। इससे सर्दी जुकाम खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। इसके अलावा अगर आप तीसरा सुन लीजिए क्या कर सकते हैं आप। मुनक्का बीज निकला हुआ, काली मिर्च, बादाम गिरी, तुलसी के पत्ते 5-5 लेकर पानी में पीसकर कुछ गर्म कर 1 चुटकी नमक मिलाकर प्रातः सायं पिएँ। इससे भी आपकी सर्दी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाती है। और अगर आपको कुछ भी नहीं है, सर्दी जुकाम कुछ नहीं है, तब भी अदरक का रस जो है 10 की बजाय 5 ग्राम लेके और इस प्रकार से जिस प्रकार मैंने बताया प्रयोग करेंगे तो उससे आपको सर्दी जुकाम खांसी से राहत मिलेगी, आपको छुटकारा मिलेगा। आप क्या करेंगे, मेरे चैनल वैद्य करनाल को लाइक शेयर व सब्सक्राइब जरूर करेंगे, शेयर जरूर करें। हो सकता है किसी ज़रूरतमंद का बहुत ही फ़ायदा हो जाए, आपके किसी रिश्तेदार को, दोस्त को, किसी को भी बहुत ज़रूरत होगी तो उसका फ़ायदा हो जाएगा। तो आपका क्या जाएगा, आपका तो जो है आप तो भला करेंगे। आप धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।